हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। दिस इज़ अ प्रोडक्ट फ्रॉम अमेजोन जो हमने ऑर्डर किया है। दिस इज़ अ प्रिसीजन स्क्रू ड्राइवर बिट जो कि अमेजोन की ही तरफ से है एंड इट्स ब्लैक कलर के अंदर है। इसका एक्चुअल एमआरपी अगर आप देखते हैं 1000 रुपये का है, बट जहाँ तक मुझे याद है ये चीज़ मुझे समवेयर अराउंड 600 कॉस्ट किया है। एंड दिस इज़ कमिंग फ्रॉम चाइना, एज यू कैन सी, कंट्री ऑफ ओरिजिन। सो लेट्स ओपन इट, सी क्या है इसमें, कैसा इसका क्वालिटी है। सो दिस इज़ द प्रोडक्ट, एज यू कैन सी। इट्स एक प्लास्टिक पॉलीथीन के अंदर इन्होंने जस्ट रैप करके दिया है एंड दिस इज़ द प्रोडक्ट इन फ्रंट ऑफ यू। अमेजॉन बेसिक्स का बैजिंग है एंड लुक्स, टू बी ऑनेस्ट, लुक्स रियली नाइस। दिखने में काफ़ी ही कूल लगता है एंड ओके, देयर दिस इज़ अ प्लास्टिक थिंग बट इट हैज़ अ वेरी सॉफ्ट टच टू इट, लाइक फील्स लाइक रबर। सो लेट्स ओपन इट एंड यू कैन सी देयर इज़ दिस प्लस माइनस थिंगी। मुझे पता नहीं है किस चीज़ के लिए यूज़ होता है, बट लेट इट बी। जब फिगर आउट होगा तो मैं बताऊंगा आप लोगों को। सो ये आपका मेन स्क्रू ड्राइवर आ गया और इसमें अगर आप देखेंगे ये आपको रख करके स्क्रू ड्राइवर को करने के लिए भी है, तो यहाँ पे आप इसको यूज़ कर सकते हैं। सो इट्स अ गुड मैकेनिज्म। इसका फील टच अच्छा है, काफ़ी रबर है। मैंने देखा था एक्चुअली अमेजोन पे काफ़ी सारे और भी प्रोडक्ट्स है जहाँ पे मेटालिक था, तो मुझे मेटालिक से प्रॉब्लम ये था कि दोज विल बी स्लिपरी, तो ये स्लिपरी नहीं रहेगा। दैट इज़ द रीज़न मेरे को ये चाहिए था। एंड ये एक्चुअली में मैग्नेटिक है, सो इफ यू कैन सी, सो इट्स लाइक दैट, राइट। अगर आप डालेंगे मैग्नेटिकली तो इसके अंदर कैच कर लेगा और इसे आप एक्सटेंड कर सकते हैं। ये आपको एक्सटेंड करने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं जनरली, बट अगर पड़ती है तो देन यू कैन यूज़ इट। एंड एज सुन एज आप देख सकते हैं, जैसे ही एक्सटेंड कर सकते हैं आप, एक्सटेंड करने के बाद इसके अंदर कुछ ना कुछ भी ये डाल सकते हैं, तो ये आपका काम कर जाएगा। तो जो भी आपका लैपटॉप है, घर में डिजिटल चीज़ें हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स है, उसके लिए आप डेफिनेटली इसको यूज़ कर सकते हैं। इट्स अ वेरी वेरी हैंडी टूल एंड आई थिंक इट्स अ मस्ट नीड टूल सभी के लिए जो आज के ज़माने में है यहाँ पे। एंड आप चाहें तो इन्हीं चीज़ों को डायरेक्ट भी डाल सकते हैं। तो अगर आप देखेंगे, आई कैन यूज़ इट डायरेक्टली एंड यहाँ से मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ। सो दिस इज़ वेरी हैंडी। आई थिंक टोटल इसके अंदर इफ़ यू सी देर आर अराउंड 60 अटैचमेंट्स इफ आई एम नॉट रॉन्ग, बट आई एड इन द कॉमेंट्स वॉट ऑल द अटैचमेंट्स आर। मुझे काफ़ी रिव्यूज़ मिले थे जिसमें बोला गया था कि इनके बिट्स जो बोलते हैं, इन बिट्स को निकालना बड़ा मुश्किल है, बट आई थिंक दोज वर फॉल्स बिकॉज आई एम एबल टू गेट दिस बीट्स वेरी इजीली, एज यू कैन सी। आई डोंट नीड एनी नेल्स का पावर, एनीथिंग लाइक दैट। दीज आर वेरी इजीली गेटिंग आउट एंड आई कैन यूज़ एनी ऑफ दैम जस्ट डायरेक्टली स्विचिंग। या द मैग्नेट इज़ वेरी गुड यहाँ पे एंड या दिस फील्स प्रीमियम। द अमाउंट दैट आई पेड, मेरे पास एक पहले भी था 300 रुपीज़ का, मैंने जो लिया था आई थिंक लोकल मार्केट से, बट उसका क्वालिटी उसकी क्वालिटी में देयर इज़ अ ह्यूज डिफरेंस एंड आई कैन सी दैट डिफरेंस राइट अवे। सो this is it guys, this is a really good product if you want, and it's really good to have in your uh, toolbox so that any day you use it, any day you can use it and yeah, work on your electronic things. Again, this is a good product. I will highly recommend this product. Really nice product from Amazon Basics. Thank you.